आप लोग इसे छोटे छोटे टुकड़े एकदम करके इसमें डाल दीजिए। बनकर तैयार हो चुका है, ठीक हो जाएगी आपकी खांसी 2 दिन में। तो हमारे चैनल पर न्यू जुड़े हुए हैं वो लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक और शेयर जरूर करिए हमारे भी। कैसे हैं आप सब? मैं ठीक हूँ, आशा करती हूँ कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि अभी चल रहा है सर्दियों का सीजन और खास करके इस मौसम में सबको सर्दी खांसी तो लगी ही रहती है, किसी को खास करके छोटे बच्चों को भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो मैं क्या करती हूँ कि जब हमारे घर में किसी को भी खांसी होती है ना, तो मैं ये आप लोग देख सकते हैं, मैं यहाँ अदरक और मैंने यहाँ पे गुड़ लिया है। बस इन दोनों चीज़ों से ही आप एक खांसी की दवाई बना के बस आप उसको 1-2 बार ही खाएंगे ना, तो आपकी खांसी एकदम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। तो चलिए बनाते हैं फटाफट से ये दवाई। और आपके घर में भी अगर किसी को भी खांसी होगी ना, तो आप लोग जरूर इसे ही बनाइएगा। फालतू बाहर की दवाइयों से ज़्यादा अच्छा है कि आप सस्ते में और बहुत ही अच्छी बन जाएगी। और अदरक और गुड़ तो सबके घरों में आपको मिल ही जाएगा। तो ये हमारी रेसिपी जो है खांसी वाली, इसको आप लोग जरूर एकदम एंड तक देखिएगा ताकि आप लोग को पता चले कि मैंने इसे कैसे बनाया है। और जो लोग हमारे चैनल पर न्यू जुड़े हुए हैं वो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे कोई तरीका है भीख मांगने का? क्लिक कर देंगे और लाइक और शेयर जरूर करिए हमारे वीडियो को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये जो खांसी की दवाई मैं बताने जा रही हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके और जिसको भी खांसी वगैरह हो जल्दी ही ठीक हो जाएगी। तो गुड़ है, पहले मैं इस गुड़ को इसमें पहले कूच लूँगी अच्छे से। आप ज़्यादा नहीं भी कूचेंगे फिर भी वो जैसे ही आप गैस में डालेंगे तो हो ही जाता, पिघल जाएगा। फिर भी हल्का सा इसे कूच देने से क्या होगा कि जल्दी से पिघल जाएगा। आप लोग देख सकते हैं इसे ज़्यादा नहीं कूचना है, बस ऐसे। और फिर इसमें आप लोग ऐसे छोटे से टुकड़े करके डाल देंगे। आप लोग इसे छोटे छोटे टुकड़े एकदम करके इसमें डाल दीजिए। जो मैंने रखे हैं अदरक, इसको भी मैं एकदम अच्छी तरीके से कूच लूँगी। अगर बहुत ज़्यादा अदरक है तो आप इसे मिक्सर में भी पीस सकते हैं। हटाइए। तो मैंने इसमें गुड़ डालने के बाद फिर मैं गैस चालू कर दूँगी। फिर आप लोग देखिएगा, इसे जैसे ही आँच लगेगी हल्का हल्का पिघलने लगेगा गुड़। जब गुड़ हल्का सा पिघल जाए फिर हमको इसमें अदरक डालना है। ये देख सकते हैं मैंने अदरक को एकदम बारीक कूच दिया है और ज़्यादा बनाने की ज़रूरत है भी नहीं, क्योंकि ये सिर्फ 2 ही 3 खुराक में ठीक हो जाता है। इसलिए आप लोग ज़्यादा नहीं बनाएं, 3-4 टाइम के लिए आप लोग बस बनाएं। आप लोग देख सकते हैं गुड़ एकदम हल्का हल्का पिघलने लगा है। अब मैं इसमें अदरक डाल दूंगी। अब मैंने जो इसमें अदरक पीसा था आप लोग देख सकते हैं एकदम बारीक मैंने पीसा हुआ है। अब मैं इसमें डाल दूंगी। हम दोनों को अच्छी तरह से मिला देंगे इसमें। ये खाने में थोड़ा कड़वा लगेगा और इसे खाने के बाद आप लोग को पानी नहीं पीना। अगर आप लोग ठंडा पानी पी लेंगे तो फिर आपकी खांसी ठीक नहीं होगी। अगर बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है तो आप लोग गुनगुना पानी पी सकते हैं। और इसे रात में सोने से पहले और सुबह 2 टाइम तो ज़रूर आप लोग ले लीजिए। आपकी 2 दिन में ही खांसी ठीक हो जाएगी। अब इसे थोड़ी देर हम पकने देंगे ताकि जो अदरक के रस है वो अच्छे से गुड़ में मिल जाए। आप लोग देख सकते हैं कि अभी इसका पेस्ट काफ़ी ढीला है। जब ये हल्का सा टाइट हो जाएगा फिर हम इसको छोड़ देंगे, तब फिर इसे निकाल के आप एक डब्बे में स्टोर कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं ये बनकर तैयार हो चुका है। काफ़ी अब मोटा लग रहा है पहले से। और इसे आपको जितनी बार भी आप लोग खाएंगे ना, इसे हल्का गर्म करके ही खाइएगा, ठंडा नहीं खाइएगा। और बस 1 चम्मच या 1.5 चम्मच, उससे ज़्यादा ये नहीं कि बहुत ज़्यादा, बस 1 चम्मच खा के आप लोग पानी मत पीजिएगा, ठीक हो जाएगी आपकी खांसी 2 दिन में। तो जिस तरह से मैंने अभी बनाया
वो खांसी की दवाई, उस तरह आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिए। और ट्राई करके आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि घर पे अगर आपकी किसी खांसी है तो ठीक हो गई कि नहीं। और नेक्स्ट वीडियो हम लोग किस टॉपिक पे डालें, आप लोग प्लीज़ हमें कमेंट करिए, जिससे हमें वीडियो बनाने में थोड़ी आसानी हो जाएगी कि आप लोग को कैसे वीडियोस देखनी है। तो जो लोग हमारे चैनल पर न्यू जुड़े हुए हैं वो लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक और शेयर ज़रूर करिए हमारे वीडियो को। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।